अस्सलाम वालेकुम गाइस। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। वैसे एक बात तो है, बाकी सब परिंदों ने तो अब तैयारी कर ली सर्दी की। आपकी तैयारी कहाँ तक पहुंची है? कमेंट्स करके बताइएगा। उफ, सर्दी बहुत हो गई यार। कितनी ठंड आ गई यार। हाँ भाई, वो और ख़बर सुनो। वो कह रहे हैं हुकूमत के बच्चों की अब छुट्टियां दोबारा बढ़ानी है। एक दो दिन में पता चल जाएगा। हाँ, ठंड तो बहुत है, सही है। अब देखते हैं क्या होता है। चलो मैं नमाज पढ़ लूँ। हाँ भाई, टूनी क्या हाल है तुम्हारा? अरे भाई मैं तो ठीक हूँ। वो आज तो वैसे सर्दी बहुत है यार, दिमाग ख़राब हो गया मेरा। हाँ यार, सर्दी बहुत है, अब कोई बंदा ही नहीं आया अब नमाज पढ़ने यार। उधर हुकूमत कह रही है छुट्टियां कर दें, चंगी बात है यार। मैं आ गया यार, जल्दी करो, लेट हो गई, नमाज पढ़ाओ यार, जल्दी करो, इमाम आ गया अब।